वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। तो आज हम लोग जा रहे हैं LG के शोरूम पे। मेरे को एक स्पीकर लेना है एंड बहुत टाइम से मैंने वो पसंद कर रखा है वो स्पीकर, तो वही लेने के लिए जा रहे हैं हम लोग। मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या चीज़ें, क्या क्या पसंद किया है वो स्पीकर में, मतलब क्या क्या है बढ़िया। ठीक है, मतलब बेसिकली आपने सुना होगा एक्स बूम RNC करके, RNC 5 और RNC 7। मैंने सोनी का VH13 भी देखा बट वो मेरे को मिला नहीं कहीं पे। बट तो मतलब सोनी का मिल नहीं रहा है वो, पता नहीं उसको शॉर्टेज चल रही है। तो मैं आपको लेके चलता हूँ LG के शोरूम में और RNC 5 या 7 कौन सा लेते हैं मैं दिखाता हूँ आपको। ठीक है, और 19 है ये, इनमें से कौन सा लेते हैं। लेट्स गो। ये है LG का शोरूम, लेट्स गो। ये है हमारे स्पीकर्स रखे हुए हैं, उनको देखते हैं। ठीक है, ये है एक्स बूम RNC 9 एंड ये है RNC 5। ये है कुछ, ये और एक ये भी है। हम लोग तो ये वाला है स्पीकर एक्स बूम RNC 5। ये देखते हैं, ये भैया भी बताएंगे इसके बारे में चीज़ें। ठीक है, in the future be fine. She says, don't you worry, you're only 19, so why you in such a hurry? And it's a parking lot sunrise, but the girl says that she might just let me one day, but until then I'll wait under a parking lot sunrise, but the girl says that she might just let me one day. यहाँ से ये ऑन हो गया। 3 इसके अंदर एट ए टाइम प्रेजेंट के ब्लूटूथ कनेक्ट हो सकते हैं, 3% जो कि अपनी अपनी चॉइस के हिसाब से गाने चला सकते हैं। अच्छा। और इसके अंदर कराओके ऑप्शन है, एज अ माइक दिया हुआ है LG ने। आप चाहें तो कराओके चला सकते हैं, इसके अंदर कराओके सिंग कर सकते हैं। प्लस 2 पेन ड्राइव ऑप्शन है इसके अंदर, और तीन मोबाइल एक साथ कनेक्ट हो जाएंगे। तीनों मोबाइल एक साथ कनेक्ट हो सकते हैं। इसके साथ साथ इसमें आप एडिशनल इंजॉय करने के लिए, पार्टी के लिए, ताकि आपको थैंक इफेक्ट ज़्यादा बेटर मिले, प्लस अटेंशन मिले। अगर आपको अटेंशन करना है तो आप थैंक यू। तो ये है गाइस, ये हम लोग फाइनल कर रहे हैं। ठीक है, मतलब हमने बहुत सारी तीनों देखे हैं अभी। उसके बाद बेसिकली ये है लास्ट जो हमको पसंद आया है। शुभा बिलिंग भी हो गई है। आगे बिलिंग हो चुकी है। पहले हमने इसको देखा, फाइनल किया, उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, बिलिंग करवा ली हमने, अभी हमारे घर पर डिलीवर होगा। आप भी यहाँ से ले सकते हो भाई, ये बहुत सही, लाइक बहुत अच्छा डिस्काउंट दिया है मैंने इनको। तो ये हमारे घर पे आएगा अभी, तो घर पे आए तो दिखाऊंगा मैं आपको ब्लॉग आने का, जब आएगा उस टाइम पे। एंड घर पे इसकी टेस्टिंग दिखाएंगे। बाकी तो ये है, ये कुछ इस तरीके का आप देख सकते हो। ठीक है, ये है हमारा स्पीकर, घर पे डिलीवर हो गया है। देखते हैं क्या क्या निकलता है इसमें से। एक्स बूम, टेस्टिंग भी करेंगे हम लोग। इसकी केबल्स होंगी ना, केबल माइक वगैरह सब होगा। अपोलो का तो माइक है, 2 माइक है। अरे नहीं, माइक की केबल और माइक का रिमोट होगा। ये माइक का केबल, और ये रहा स्पीकर। देखते हैं तो करने वाला ऐसे फोन निकालते रही छूट जाता तो बना लीजिए, आप ऊपर को बना लीजिए इसको, क्योंकि उन्होंने बोला है वीडियो बनाने के। हाँ ठीक है। हाँ इतना ही होता बस वीडियो में, सामान बस देख लीजिए आप, सही है।
ये लगा तो वहाँ चुप कर ये है, ठीक है। हाँ अच्छा हाँ ठीक है, बस एक मिनट, इको पैकेज खोला है हमने, अभी पेंडिंग अमाउंट अभी पे कर दिया है। हाँ ये इसका कनेक्टिंग वायर, ये है रिमोट, एंड फिर इसके बाद कनेक्ट करते हैं, ठीक है। ये इसका माइक है, शायद से माइक। अब इसको कनेक्ट कर रहे हैं हम लोग। यहाँ पे ये लगा दिया है वायर ने, ठीक है। इसमें लाइट कैसे आएगी, लेकिन ऑन ऑन हो गया है ये, ठीक है। ये देखो, शिबा कनेक्ट कर, शिबा भी आ गया है। उसको कनेक्ट करके देखते हैं। ये मोड चेंज करने का है ना, नो USB 1 दिखा रहा है ना। अब इसमें अपन ब्लूटूथ ऑन एक ना ये रहा LG RNC5 हो गया हो गया कनेक्टेड। आगे इस पर लिखा हुआ पेयर्ड, ठीक है, शिबा सुंदर पाला क्योंकि मेरे फ़ोन से अभी रिकॉर्डिंग हो रही है। तो ये है अपना, हम लोग इसका टेस्टिंग तो अगर आप करते हैं। यूट्यूबर हो तो 99% चांसेस है कि आप बैकग्राउंड म्यूजिक यूज़ करते होगे या आपको माइक हमने इसका कनेक्ट कर लिया है। इसके अंदर ये यहाँ पे 2 ऑप्शन है, माइक इन एंड गिटार इन का। गिटार भी इसमें हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। माइक एंड गिटार दोनों का ऑप्शन दे रखा है इसके अंदर। एंड हाँ ठीक है, ये 40 वॉइस करना था। सो वेलकम बैक टू द चैनल गाइस, दिस इज हिमांशु शेरवान एंड यही था आज के ब्लॉग में। आप लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़, बहुत ज़्यादा टाइम लगा के बनाया है ये मैंने ठीक है, ओके बाय। का पेपर नहीं है। रिमोट है गाइस, एंड I know you love me. इसमें वॉइस I know you care. But never, I will be there. You ये are देखो। my heart. You are my life. ये इतना गंदा गाना गाते हुए ही लड़की। Baby, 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 all I see. तो गाइस अभी हम लोगों ने डिनर कर लिया है। मेरे सारे 2 दोस्त आ रखे हैं, ठीक है। एंड मेरे यहाँ पे मेरे जो दोस्त ने चाबी फेंक दी ऊपर से, वो लग गई है, देखो यहाँ लग गया है मेरे। अब ठीक है, अभी हमारा एक आइसक्रीम केक आया है, वो खाते हैं, मंगाया हमने अभी डिनर के बाद। लेट्स गो, इसको कट करेंगे और खाएंगे। ये मस्त है भाई। हाँ, ये लोग आ रखे हैं, ये हिमांशु, शिब्बा, ये हमारी सबसे छोटी दोस्त एडो। ये क्या है? Cheers.